Hi, welcome to the next round of another panel discussion with some more powerful ladies in the room. Hello friends, my name is Shambhavi and I'm the host in those for this another chit chat that we're gonna be having. A strong woman is somebody who stands up for herself. A stronger woman is somebody who stands up for the others. Yes, that is what Chaitali, the founder of We, does for every one of us who needs a stronger hand. Yes, you have a platform at We to be empowering, to be connecting and to be networking. Whether it's online or it's offline, We always gives you that platform and a listening ear. So, we are here for this wonderful chit-chatting session and a lovely panel discussion with some empowering ladies from truly different walks of life, each having its own journey, each coming from a particular mindset, battling with the challenges of the society, home, family and whatnot. A mini Durga in all of us. I'm proud to welcome Suman, who's from the wonderful state of Bihar, and she's wearing the wonderful Madhubani painting. We have next is Sonu with us. Then we have Bhanuji. And finally, to my left, I have Minky. Now, do you want to know what these empowering ladies are doing? Wait till you hear them. So, hum aate hain, Suman se baate karte hain, ki Suman, Bihar se yahan kaise aaye? इन्हों क्या खासियत है इनके साथ और ये मधुबनी क्यों पहनकर आए हैं, आइए इनसे बातें करते हैं। हेलो सुमन, वेलकम टू दिस वंडरफुल नेटवर्क। हेलो संभावी, मुझे बहुत खुशी हुई यहाँ पे आकर आपसे मिलकर अपनी बातें बताने के लिए। मेरा नाम सीमा सुमन है और मैं बिहार से बिलोंग करती हूँ और मैं मधुबनी आर्ट एक साल से इसका काम कर रही हूँ और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मुझे अपने क्षेत्र का काम का इतना प्रोत्साहन मिला, लोग इतना पसंद कर रहे हैं। मैं जब मैंने स्टार्ट किया था तो मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं बहुत डरी हुई थी और मैंने छोटे से पेंटिंग से काम स्टार्ट किया और अभी लोग बहुत पसंद करे और पहले तो मैं सिर्फ पेंटिंग्स का काम करती थी लेकिन अब मेरे पास दुपट्टे, कुर्ती और बहुत तरह की चीज़ें हैं जो ये बहुत अच्छी बात है कि जो आपकी हुनर है, जो आपका टैलेंट है, हम उसे अपने घर के चार दीवारी से बाहर निकाल के एक ऐसे ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे लाके बैठा दिए हैं कि जहाँ पे कई ऐसी लेडीज हैं जिन्हें ये कपड़ा, ये पोशाक, ये पेंटिंग पहनने का मौका ही नहीं मिलता है। But thanks to Seema, now you will get a lot of Madhubani and trust me, her stuff is amazing. She, like, beautiful designs come out on this face. It's lovely. Yes, Sonu, tell us, what do you do? Yeah, hi, I'm Sonu here. I'm founder of Salon Skin Academy of Beauty Makeup, Hair and Nail Art. Wonderful. Yeah, so basically we are into training women in all the fields related to beauty. Wow, I can see that glow coming out of your face. Wonderful. Bhanu ji, welcome. Hi. Hi. I'm Bhanu Rasputra. I'm solicitor advocate notary of VR Legal Solutions. Mainly my practice area of practice is of 32 years into property and company matters. Wow. So ladies, we have a law lady among us. Any law query, anything to do with the legal thing, we know where we have to head to. That's wonderful. We have Minky here. Minky, bataiye, aap kya karti hain? Hi. Hi. Mera naam Minky Ghosh hai. Main Andheri Goshiwara se aayi hu. Mera jo product hai wo hai pure handmade exclusive sarees jo hum log West Bengal, Odisha, MP and Banaras se laate hain aur weavers log se hum log khud apna design deke direct weaver se leke idhar hum log sellings ka koshish kar rahe hain because of ki weavers ko empower karna hamara main motto hai aur weavers ko families ko support karna hamara is business ka main motto. सच अ ब्यूटिफुल थॉट सुना आप लोगों ने। कहाँ से मिंकी आई है, कहाँ रहती है और क्या थॉट है उनका? थॉट है कि वो वीवर्स को हेल्प करे। सीरियसली, आज हम जितना वेस्टर्न क्लोथ्स की तरफ मूव कर रहे हैं, ये बेचारे वीवर्स को
मौका नहीं मिलता है अपने प्रोडक्ट्स को शोकेस करने का। इंडिया शुरू से जाना जाता है कि ये सोन चिड़िया थी। यहाँ पे टैलेंट स्किल्स इतने सारे हैं कि अगर हम अपने भारत को ही एक्सप्लोर करना शुरू करें, यहाँ के कपड़े पोशाक चीजों को एक्सप्लोर करें तो बहुत कुछ है। ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है जो मिंकी ने उठाया है कि वीवर्स जो लिटरली लुप्त हो रहे हैं इंडिया से, सुमन मिंकी इन दोनों ने एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट शुरू किया है कि ये बहुत इम्पोर्टेंट मैसेज देते हुए कि अगर आप किसी भी शहर से, आज के समय में ये बोलना गलत होगा कि कोई छोटे शहर से या फिर बड़े शहर से, बिकॉज चैलेंजेस बड़े शहरों में भी उतनी ही होती है जितनी छोटे शहरों में होती है। तो आई थिंक ये माइंड सेट है, जब थोड़ा समय लगेगा चेंज होने के लिए, लेकिन ये जहां से भी आए हैं इन्होंने अपने कल्चर को नहीं छोड़ा। यूजुअली क्या होता है, मॉडर्नाइजेशन के नाम पे हम अपने कल्चर को पीछे छोड़ आते हैं और जहां जाते हैं वहीं के हो जाते हैं। सो ये बहुत अच्छा इन दोनों ने ऐसा एग्जाम्पल दिया है। आइए हम ये देखते हैं कि इस दौरान, इस जर्नी के दौरान आई एम श्योर इन सबों ने भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कठिनाइयां तो जरूर उठाई होंगी। सुनते हैं इनसे कि ऐसी क्या चीज थी जो इन्होंने कठिनाइयों के नाम पे उठाया और ये मुझसे ऊपर आके आज यहाँ हमारे समक्ष बैठी हुई है। सो ये एक ओपन प्लेटफॉर्म है, प्लीज सिर्फ सीमा और विंकी के लिए नहीं, भानु जी और सोनू इवन फॉर यू, आप लोग प्लीज कॉन्ट्रीब्यूट कीजिए कि क्या आपकी चैलेंजेस थी, हाउ हैव यू ओवरकम दोस चैलेंजेस एंड यू रीच्ड हियर। सो प्लीज गो अहेड। मैं यहाँ पे आई तो मुझे ऐसा लग, मैं कभी बाहर में काम पहले भी नहीं करती थी क्यों, तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे लोग कैसे पहचानेंगे और मैं कैसे काम शुरू करूँ। फिर जब मैंने काम शुरू किया तो मुझे ऐसा लगा कि अभी मैं ये काम, मेरा तो इतना नेटवर्क नहीं है तो मैं कैसे ये काम, कैसे लोग से मैं पहचान बढ़ाऊँ। कि मुझे किसी फ्रेंड ने वो वी के बारे में बताया और वी में ही सबसे पहले मुझे प्लेटफॉर्म मिला अपना एग्जीबिशन लगाने के लिए। और फिर और मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल नहीं करना पड़ा क्योंकि मैं वी से जुड़ गई और फिर मुझे पीछे मुड़ कर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि वहाँ से ही मुझे कॉन्टेक्ट एक के बाद एक मिलता गया और मेरा काम भी बढ़ता गया। और अभी मुझे बहुत खुशी हो रही कि मेरे काम का डिमांड बहुत अच्छा हो रही है। मैं बहुत खुश हूँ इस काम से कि मैंने बहुत अच्छा संस्था वी से जुड़ गई। ऐसा लकी मांगती हूँ। तो आप एक चैलेंजिंग सिचुएशन से आए जहाँ पे वी ऐसा प्लेटफॉर्म ने आपको हेल्प करके हेल्पिंग हैंड दिया। वंडरफुल सोनू, आपका क्या था? या हाय, एक्चुअली आई एम बाय प्रोफेशन आई एम कंप्यूटर इंजीनियर, तो आई वर्क इन वेरी वेरी बिग कंपनीज लाइक ICICI, पटनी, TCS। बट एक पॉइंट लाइफ में ऐसे आया कि व्हेन आई हैव टू चूज बिटवीन माय फैमिली एंड माय प्रोफेशन, आई थिंक ये सब लेडीज की लाइफ में ये टर्निंग पॉइंट था। सो दैट टाइम आई डिसाइडेड कि नहीं, मुझे जॉब क्विट करना है अपना। And then I took a break, but then उस दौरान में you know there's something always incomplete inside me। हमेशा लगता था कि you know कुछ तो करना है, कुछ तो करना है, काफी समय हो गया just sitting at home is not me। So फिर उसके बाद में I tried to figure out कि मेरा passion क्या है। So beauty is of course passion of all the ladies, तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं I do something in beauty related field। I did beautician course and now I have my own academy where I am teaching many women in all the fields related to beauty, makeup, hair, nail art, hair, so everything we teach in our academy. Wow, wonderful. So कहाँ हम giant industry से निकलकर एक अपनी journey, अपना अस्तित्व establish करते हुए, very good, today you are going ahead and empowering life, very good, it needs an applause, it needs a recognition and you are at the right place to be getting connected to many more good things coming in store for you. Wonderful, Bhanu ji, kahiye, aapki journey abhi tak kaisi thi? Meri journey, jabhi main 88 mein jage aerobic practice start kiya, at that time there is very less women, thereafter I started giving exam of solicitor. Solicitor has only 2% result. So in my community and in ladies' sphere, very very less, man, only 1% is a solicitor lady. And from my family and friend, there is no support. So I have done my
roaming around to have a practice with the solicitor firm and to go to court. I learned myself everything. Nobody support me. Then, so as a woman, no one should be, no one should think that as a woman we can't do anything. We can do everything what we would like to. So whatever we woman like to do, we have to do it. सही बात है, ये बहुत जरूरी होता है कि अगर हम करें तो चाह अंदर से अपनी उठनी चाहिए, ये बहुत जरूरी है। कई बार ना हम चाहते ही नहीं है, तो अगर कहते हैं ना जहाँ चाह है वहाँ राह है, इन्होंने चाहा तो इन्होंने राह बनाया अगेंस्ट ऑल ऑड्स। फैमिली ने नहीं किया सपोर्ट, फ्रेंड्स ने सपोर्ट नहीं किया, बट चाह था सो आगे बढ़े। आइए मिंकी से सुनते हैं आपकी क्या थी स्टोरी। हाँ, मेरा स्टोरी ऐसा है कि जैसे मैं इतने दिन मैं अपनी फैमिली को लेके बिजी थी, मेरा दो बच्चे हस्बैंड है अंदर, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगता है ऐसे मेरा बैकग्राउंड बिजनेस मैन फैमिली से है, तो जॉब करना मेरे लिए बहुत मतलब आया एक डरावना चीज होता है। तो मैं बहुत दिन से सर्चिंग कर रही थी मैं क्या कर सकती हूँ, क्या कर सकती हूँ कि मैं खुद अपना एक प्रोडक्ट लेके बनाऊँ। तो उसी सिलसिले में मैं ऐसे सोचते रहते ऐसे मतलब कम्युनिकेट करते करते मेरे ग्रुप के साथ मैंने ज्वाइन किया। फिर वो ग्रुप के थ्रू मुझे ये हुई भी जो हैंडलूम प्योर सारिस का जो प्रोडक्ट है वो मुझे मिला। तो उधर अभी मैं मेरा ग्रुप का जो नाम है वो ये भी है, उसके साथ मैं एसोसिएट करती हूँ। ये हमारा जो ये है लोखन अंधेरी लोखनवाला में है, उधर आप अगर आप पर्सनली हम लोग उधर क्लाइंट को बुलाते हैं, पर्सनली हम लोग अटेंड करते हैं और उधर बहुत एक्सक्लूसिव साड़ीज का स्टॉक हम लोग ने उधर रखा है। सो प्लीज कम ओवर, आप उधर आके अपना साइज चूज कर सकते हैं और मैं आगे अपना कॉन्टेक्ट नंबर भी दूंगी। ऐसा ही मेरा जर्नी स्टार्ट हुआ। अभी मैं वी के साथ जुड़ी हूँ, तो वी के साथ जुड़ने से मेरा जो नेटवर्किंग है वो बहुत मेरा बढ़ गया है। लवली लवली लेडीज के साथ मैं मीट हो चुकी, जो जिन लोगों को मैं अपना प्रोडक्ट दिखा सकूं और वो लोग भी बहुत खुश है मेरे प्रोडक्ट के साथ कि ये हैंडलूम है और एक्सक्लूसिव साड़ीज है जो बॉम्बे में जिसका थोड़ा सा कमी थी मेरे हिसाब से, तो वो मैंने पूरी की वी के नेटवर्किंग। थैंक यू। बहुत ही आप लोगों की स्टोरी सुन के ना मैं एक मिनट के लिए सोच में पड़ गई कि इतनी स्टोरीज हैं, इतनी जर्नीज हैं, अगर ये प्लेटफॉर्म ना होता तो पॉज ना एक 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 मिनट की खामोशी कि हम शायद अपने अपने घरों में बैठे होते और ये सोचते होते कि आगे कैसे बढ़े। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू बी द वुमन इन द क्राउड, टू एडजस्ट द अदर वुमेन्स क्राउड, नॉट टू पुल देम डाउन। ये बहुत कम लोग करते हैं और ये कम्युनिटी जो वी एंटरप्रेन्योर्स एनक्लेव की कम्युनिटी है ये ना कि ये बात मानती है, इसे एवरी बिट फॉलो करती है, विच इज वाई वी आर योर रूम फुल ऑफ लेडीज चिट चैटिंग एंड जस्ट स्पीकिंग ऑफ अपॉर्चुनिटीज ऑफ हाउ ईच वन ऑफ अस इज जस्ट ब्रिंगिंग अप टूगेदर। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज वेयर द सक्सेस रेशियो लाइज एज टू हाउ वी कैन जस्ट ग्रो अप टू बी वॉट वी आर एंड टू लीड अ लाइफ दैट वी वॉन्ट टू लीड। Raising a family, bringing up children is one part of the womanhood. We are not here to be only doing that. We are here to be living our lives also. We have the we in us. We have our own astitva. All right. Wonderful it's been to chat and to talk to you and to learn about you. But जैसे मैंने कहा कि एक मिनट की खामोशी हो जाती है कि अगर ये प्लेटफॉर्म ना होता तो I really want all of you to think and tell me what is that one message sitting there at home somebody when this YouTube link or the media reaches them. You need to be inspiring those ladies who are at home who want to do something like you and you know take you all as a complete role model. But उनके पास inspiration नहीं है या आप लोगों जैसा confidence नहीं है. So एक कुछ ऐसा बोलेंगे जहाँ पे हम उनको इंस्पायर करें, उनकी जर्नी को इंस्पायर करें, पटना से, बिहार से, फ्रॉम उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, व्हाई नॉट, प्लीज गो अहेड, प्लीज शेयर योर वन लाइन ऑफ मोटिवेशन और मैसेज फॉर द लेडीज। Hi, my message to all ladies would be you should always follow your dreams. Figure out आपके अंदर क्या passion है, who you really are. What do you really love? आपको क्या पसंद है? And you know, then try working towards it. And of course, follow your dreams, and success will definitely follow you. Yeah. Wonderful. मैं ये बोलना चाहूंगी कि कोई भी काम अगर आपको करने की इच्छा है तो वो जरूर हो सकता है, लेकिन कोई भी बिजनेस स्टार्ट करो तो उसमें थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है और
कोई भी अच्छी संस्था से जुड़ जाए तो शायद उसको आगे बढ़ने में आपको बहुत जरूर जुड़े, जिसमें जिससे आपको काम आगे बढ़ने में आपको हेल्प होगा, जैसे मुझे हुआ। मुझे लेडीज एंटरप्रेन्योर को मैसेज देना है कि फर्स्ट वी हैव टू बी हार्ड वर्क एंड ऑनेस्ट, विदाउट ऑनेस्टी एंड हार्ड वर्क नथिंग विल हैपन, नथिंग, एंड एट द टाइम यू हैव टू बी मर्सीफुल टुवर्ड्स अदर ऑल्सो, देन यू कैन गो अपवर्ड एंड यू कैन हेल्प योर कम्युनिटी योरसेल्फ। थैंक यू। बिल्कुल, यस मिंकी, एज अ वुमन एंटरप्रेन्योर मैं बाकी जितने भी लेडीज है जो लोग अभी तक ये लाइन पे नहीं है, तो मैं उनको मैसेज देना चाहती हूँ कि एक लेडीज माँ है, बहन है, बहू है, वो सब काम करने के बाद भी आप में अगर वो मन में आपका चाह है तो वो आप सब कर सकते हो। जस्ट थिंक योर सेल्फ और आप अपनी अपना थिंकिंग जो है उसको आप सपोर्ट रखो कि हाँ मैं कर सकती हूँ, तो अपने आप ये यूनिवर्स जो है वो अपने आप आपको वो राह दिखाता चलेगा और आप उसी राह में आहिस्ते आहिस्ते चलते जाओगे। सो प्लीज ज्वाइन, ऐसा आपको अगर कोई ग्रुप ऐसा है ग्रुप के जैसे साथ अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो प्लीज आप ज्वाइन कीजिए, तो ऑटोमेटिक आपका जो ड्रीम है वो डेफिनेटली सक्सेस होगा। थैंक यू। वंडरफुल। तो सुना क्या आप लोगों ने, इनके सक्सेस मंत्र क्या है? ध्यान से सुना, अगर नहीं तो मैं वापस बताती हूँ। पेशेंस, हार्ड वर्क, ऑनेस्टी, ग्रेटिट्यूड एंड द कन्विक्शन इन योर ओन सेल्फ दैट यू कैन डू इट। यस, that is what makes you complete holistically successful. You need to be passionate towards your fellow women because each one of us is on some journey. Try to lift one soul up instead of bringing a soul down. All right, to know more about the community, about Chaitali, her vision, about all of us, you can log on to the Facebook page that we have, which is weenclave.com. You can connect there with us and join the many online and offline workshops that happen on a regular calendar-wise basis, which gives you the platform not only to network but to bring the best out of you. Kai baar hum sabon mein koi na koi ek shortcoming hoti hai jo hum samne logon ko batane mein hichakte hain. इनके साथ आइए, मिलिए, उठिए, बैठिए, आपको जो अपनापन मिलेगा ना वो आपको अपनी सारी शॉर्टकमिंग्स से ऊपर उठाएगा। इट्स बीन अ वंडरफुल सेशन वंस अगेन विद दिस लवली लेडीज इन द रूम एंड विद दिस वी कम टू द एंड ऑफ आवर पैनल डिस्कशन एंड ऑफ अ वंडरफुल जर्नी दैट वी ऑल लर्न्ड फ्रॉम ईच वन ऑफ देम। सो सी यू अराउंड सून एंड डोंट फॉरगेट टू लॉग ऑन टू आवर फेसबुक पेज एंड कनेक्ट विद अस। And I'm your host and host, Shambhavi, and I'm a celebrity tarot card reader, vastu consultant, life coach, and I do a lot of things. Want to meet me as well? Come on to the 5th of May, there is a networking meet.